हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में आज मैं बनाने वाला हूँ टायर। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने किस तरह का टायर बनाया है। टायर बहुत ही खतरनाक लुक में है और आप लोग देख सकते हैं इसका मेकिंग वीडियो इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं इसमें। और आप लोग इस चैनल में नए हैं तो लाइक कर लें और सब्सक्राइब कर लें। और यहाँ पर वो देख सकते हैं 4x4 का मैं टायर बनाने वाला हूँ। तो चलिए दिखाता हूँ मैं कैसे बनाता हूँ 4x4 का टायर।